हेलो दोस्तों, मैं विकास। आप सभी का प्रेम इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में स्वागत है। आज का जो वीडियो है वह सैमसंग का एलईडी टीवी है जिसमें नो ऑडियो का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हमने टीवी से वायरलेस को फुल कर दिया हुआ है और इसके इनपुट से यानी कि मैं जिससे कनेक्ट किया हूँ उससे भी हमने आवाज़ को फुल किया हुआ है, लेकिन इस टीवी से जो है आवाज़ नहीं आ रही है, जो कि यहाँ पे दोनों साइड स्पीकर्स लगी हुई हैं। तो इस टीवी में क्या प्रॉब्लम है यह जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वेलकम टू माय चैनल प्रेम इलेक्ट्रॉनिक्स। सब्सक्राइब एंड प्रेस बेल आइकॉन। तो हमने टीवी को ओपन कर लिया और यहाँ पे इसका लॉजिक कार्ड आप देख सकते हैं और यहाँ पे आप देखने से इसमें कहीं पे भी वार्निंग नहीं दिख रहा है और इसका पावर सप्लाई भी बिल्कुल ओके दिख रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड में स्पीकर्स लगी हुई हैं, जो कि लेफ़्ट एंड राइट साइड यहाँ पे देख सकते हैं। तो ऐसे देखने से यह एकदम बिल्कुल न्यू लग रहा है, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है। तो हम सबसे पहले इसका स्पीकर को ही चेक करेंगे, क्योंकि जब कस्टमर लाता है तो बोलता है कि इसका स्पीकर ख़राब हो सकता है। तो सबसे पहले कस्टमर के सामने आपको स्पीकर को ही चेक करना है, क्योंकि डाउट उनका स्पीकर पे ही रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पीकर जो है वह बिल्कुल ओके कंडीशन में है, 12 ओम्स का रीडिंग शो कर रहा है। और अगर आपके पास कोई लिथियम बैटरी हो या 1 वोल्ट का 1.5 वोल्ट का बैटरी हो, उससे भी आप टच करेंगे तो स्पीकर से आवाज़ आएगी। तो समझ जाइएगा आपका स्पीकर बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पे हमने स्पीकर चेक किया, वह बिल्कुल ओके है। और इसका इनपुट वोल्टेज जो कि 13 वोल्ट पे यह वर्क करता है सैमसंग का। तो यहाँ पे देख सकते हैं 13 ओके है और 5 वोल्ट भी बिल्कुल ओके है। यहाँ पे जो फ्लैश आईसी है यहाँ पे भी देख सकते हैं 3.3 वोल्ट और यहाँ पे 1.8 वोल्ट, यानी कि इसका जो आउटपुट वोल्टेज है मदरबोर्ड पे वो सारा वोल्टेज बिल्कुल ओके है। और यह ऑडियो सेक्शन में जो कि 13 वोल्ट से ऑपरेट होती है यह आईसी, तो यहाँ पे देख सकते हैं 13 वोल्ट बिल्कुल ओके है। और इसका जो आईसी है वह हीट भी नहीं हो रही है और यह बर्निंग भी नहीं है। तो जो है इसका आउटपुट ऑडियो फिर भी नहीं दे रहा है। तो इस आईसी में दो तरफ से इनपुट होता है, लेफ्ट एंड राइट साइड का, दोनों का वोल्टेज अलग अलग मिलता है। तो यहाँ पे जो आईसी का इनपुट वोल्टेज है बिल्कुल ओके है। तो एक बार हम स्पीकर से होते हुए आईसी की तरफ जाएंगे कि इसका जो कनेक्शन है वह ठीक है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह सेक्शन बिल्कुल ओके है, यह जो इसका टैच जा रहा है। तो स्पीकर का माइनस एंड पॉजिटिव दोनों इसमें आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही आपको भी बारी बारी से चेक करते हुए जाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चारों पिन का जो कनेक्शन है वह इस कॉइल से होते हुए यहाँ पे स्पीकर पे उनका आईसी पे पर एकदम प्रॉपर कनेक्ट है। तो एक बार यहाँ पे ऑडियो जैक लगा के आप यहाँ से ईयरफोन लगा के आप चेक कर लीजिए कि इसका जो मेन आईसी से ऑडियो आ रहा है या नहीं। तो यहाँ पे हमने चेक किया तो यह बिल्कुल स्पीकर का जो ईयरफोन का आवाज़ था वह आ रहा था। तो अगर आपके पास सेम आईसी ना हो तो इस तरह का मॉडल का यूज कर सकते हैं, जिसका नंबर है CA3110 और यह 15-15 वाट का आप स्पीकर यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो यह ऑपरेट जो है 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक ऑपरेट कर सकते हैं। और इसमें 2 चैनल दिया हुआ है जो कि लेफ्ट राइट और इसका इनपुट सेक्शन। तो इसका हम कनेक्शन करके हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने दोनों वायर को कनेक्ट कर लिया है, जो कि इनपुट जो इसका ऑडियो इनपुट है वह, और यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव के लिए रेड एंड ब्राउन कलर का वायर कनेक्ट किया हुआ है। तो इसका भी हम कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो है 13 वोल्ट आ रहा था, तो यहाँ पे इस पीएफ पे ही हम ज्वाइन कर देंगे इसका इनपुट वोल्ट। तो यहाँ पे हम कनेक्ट करते हैं। तब तक आप हमारे चैनल पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें अगर आपको कोई भी डाउट रह गया हो, और अपने दोस्तों में भी शेयर करें यह वीडियो, ताकि उनको भी कुछ नॉलेज हो जाए और उनको कुछ बेनिफिट हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने वायर को कनेक्ट कर दिया है। वायर को कनेक्ट करने के बाद हम इसका ऑडियो इनपुट का वायर जो हमने ग्रीन और येलो वायर कनेक्ट किया हुआ है उसको भी कनेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे
हमने इस वायर को कनेक्ट कर लिया है और इन दोनों वायर को भी हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो यह कहाँ पे आपको कनेक्ट करना है वह भी हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको कनेक्ट किया हुआ है, जो कि यहाँ पे 2 PF लगे हुए हैं, लेफ़्ट साइड और राइट साइड का। तो यहाँ पे देखते हैं इसका कनेक्शन। इनपुट जो है यहाँ से हमने दिया हुआ है, जो येलो वायर और ग्रीन वायर लगा हुआ है, और रेड एंड ब्राउन वायर जो है वह इनपुट वोल्टेज के लिए है। तो यहाँ पे हमने पावर दिया और इसका रेड लाइट ग्लो करने लगा और यहाँ पे देखते हैं 12.9 वोल्ट यानी कि 13 वोल्ट के अप्रॉक्स यहाँ पे आ रहा है। और ऑडियो इनपुट के लिए यहाँ पे हमने कनेक्ट किया हुआ है। तो स्पीकर का वायर हम यहाँ से कट कर लेते हैं और इसको भी कनेक्ट करके हम आगे देखते हैं। तो यहाँ पे हमने कट करके इसको भी ज्वाइन कर लिया है। तो लेफ़्ट राइट साइड का जो है स्पीकर उसको भी कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखते हैं वोल्टेज 12 वोल्ट बिल्कुल ओके है। और इनपुट यहाँ से देते हैं तो यहाँ देखते हैं आवाज़ आ गया है। तो ऐसे ही ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे देखते हैं ऑडियो एकदम बिल्कुल ओके हो गया है। तो लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। थैंक यू दोस्तों।